ये वीडियो जो आप देख रहे हैं ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपने ऑफिशियल चैनल पर अपलोड किया है एक्स पर अब आप सोचेंगे कि भाई इसमें नया क्या है तो सुनिए असली खेल यहीं से शुरू होता है जब राहुल गांधी ने बोटिंग के सीसीटीवी फुटेज मांगी थी तब इलेक्शन कमीशन के चीफ ने क्या कहा था कहा था कि देश की महिलाएं बेटियां उनकी बोटिंग की वीडियो हम किसी को नहीं दे सकते उनकी प्राइवेसी का मामला है लेकिन आज वही इलेक्शन कमीशन केरल की बी की वीडियो खुद शेयर कर रहे हैं और उस वीडियो में ज्यादातर महिलाएं नजर आ रही हैं तो सवाल ये है कि ये डबल स्टैंडर्ड क्यों अब आते हैं असल मुद्दे की तरफ असल में ये वीडियो इसलिए डाली गई क्योंकि देश में अब तक 41 बी अपनी जान दे चुके हैं क्यों क्योंकि बिना ट्रेनिंग बिना सुविधा बिना सेफ्टी के इन गरीब कर्मचारियों को टारगेट दे दिए गए यार को पूरा करने के लिए प्रेशर डाल दिए गए और इसी चक्कर में उन्होंने इस तरह का कदम उठाया तो पॉइंट की बात सुनिए इलेक्शन कमीशन इस वीडियो के जरिए दिखाना चाहता है की देखो बी कितना खुश है कितना मोटिवेट है लेकिन अगर सच में इतनी ट्रांसपेरेंसी है तो फिर बी के वो जो सोसाइड लेटर है वो भी पब्लिश कर दीजिए लेकिन वो पब्लिश नहीं करेंगे उसको दबाने के लिए ही तो इस तरह की वीडियो डाली जाती है सर निर्वाचन कमीशन जो पार्टी पांच पाँच गुलम हो দেশবাসী কিভাবে সঠিক নেতা খুঁজে পায় দিয়ে কাজ করানোর জন্য জোর করিয়ে বিএলের ভিডিও ছাড়ছেন জন্য তখন আপনার মনে পড়ে না সুরক্ষার কথা রাহুল গান্ধী যখন ভোট দেওয়া ভিডিও চায় লেগে যায় আপনার ব্যথা আসলে যুব সমাজ ঘুমিয়ে আছে নইলে নিশ্চয়ই প্রশ্ন তুলত নির্বাচন কমিশনারের কাছে you